तो हेलो गाइस। तो आज के वीडियो में हम लोग को जो जेब्रानिक्स के इंडी स्पीकर की अनबॉक्सिंग की थी, तो आज हम उसकी साउंड टेस्ट वीडियो बना रहे हैं। तो आप लोग कृपया इसको सुनने के लिए अपना हेडफोन का ज़रूर यूज़ करें। हेडफोन यूज़ करेंगे तभी आपको समझ में आएगी इसकी आवाज़, और आखिरी में आपको अपना ओपिनियन बताऊंगा कि इसकी आवाज़ कैसे है। और भाई, मैंने अनबॉक्सिंग के वीडियो में एक थोड़ी सी गलती कर दी थी कि गलती ये हो गई थी भाई कि मुझसे एक वीडियो अनबॉक्सिंग की दो बार वीडियो उसी में जॉइन, अरे मतलब जॉइंट हो गई थी, मतलब लग गई थी एक ही वीडियो दो बार। तो भाई थोड़ा सा अनबॉक्सिंग की वीडियो में एक गलती हो गई थी, तो उसके लिए भाई सॉरी। और चलो मैं इसका साउंड टेस्ट करता हूँ। तो वीडियो अच्छा लगे तो लाइक सब्सक्राइब जरूर कर देना। तो चलो प्ले करते हैं सॉन्ग इसका। ये अभी ट्रेबल की आवाज़ में है सिर्फ, और बेस एकदम जीरो क्वालिटी में है। मतलब सॉरी भाई, ट्रेबल एकदम जीरो है। अभी ट्रेबल बढ़ा दिया हूँ और आप लोग आवाज़ सुन रहे हैं। तो भाई हमने को ने आप मेरे को
तो मैंने आपको साउंड ऑलरेडी बोल दिया, सुना दिया है। तो इसकी बेस की बात करें तो बेस बहुत अच्छा है, बेस बहुत हार्ड है इसमें, और ट्रेवल वगैरह नॉर्मल है, सब बढ़िया है। अगर भाई आप लोग पूछेंगे कि इसको आवाज़ फुल करने पे इसका ट्रेवल बढ़ जाता है, तो बिल्कुल नहीं भाई, सब अपने हिसाब से ठीक है। और आवाज़ बहुत ही तगड़ी है इसकी, और आप लोग बिल्कुल परचेस कर सकते हो। ये 5,000 के अंडर में बहुत तगड़ा वूफर है, मैं आपको बता रहा हूँ, बहुत ही तगड़ा वूफर है भाई। तो वीडियो पसंद आए तो इसको लाइक सब्सक्राइब जरूर कर देना। और वीडियो मतलब बहुत तगड़ा बेस है भाई, बहुत तगड़ा, आपको डीजे वाली पूरी फीलिंग आएगी कसम से।